अदरक के फायदे कई हैं, जैसे पाचन सुधारना, मतली कम करना, सर्दी खांसी में राहत देना, सूजन घटाना और ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करना। वहीं वैज्ञानिक बताते हैं कि अदरक में एंटीऑक्सीडेंट, जीवाणुरोधी और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। ये उसे न केवल एक स्वादिष्ट मसाला बनाते हैं बल्कि एक प्राकृतिक औषधि भी। इसके अलावा अदरक का तेल भी बेहद लाभकारी होता है। इसका उपयोग दर्द और सूजन में राहत प्रदान करने के लिए किया जाता है। खाने में अदरक का उपयोग स्वाद और स्वास्थ्य दोनों ही दृष्टिकोण से अद्वितीय है। जब परिवार एक साथ भोजन का आनंद लेता है तो अदरक का रस उनके रिश्तों में मिठास और स्वास्थ्य में वृद्धि करता है। अदरक की यही विशेषताएं इसे हमारे जीवन में एक आवश्यक घटक बनाती हैं, जहां इसका स्वाद और सेहत का लाभ हमें एक आदर्श जीवन शैली की ओर ले जाता है। और न्यू हेल्थ वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर